हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। फिर से आ गया हूँ एक और बेहतरीन वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज हम फिर से एक बार करने वाले हैं क्रायोप्रैक्टिक बेड का डेमो। जैसा आप देख पा रहे हैं, इस बार कुछ यूनिक चीज़ लाए हैं आपके लिए, कुछ अलग। क्वालिटी भी आपको अलग दिख रही होगी कुछ, और डिज़ाइन भी। तो दोस्तों ये हमारा नया प्रोडक्ट है, नए डिज़ाइन में, नए कलर में। तो इसका मैं आपको एक बार छोटा सा डेमो दे देता हूँ। इसमें आपको कितने ड्रॉप मिल जाते हैं, हेड में क्या है, और इसको अप डाउन कैसे करना है। तो चलिए डेमो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों आपको इसमें 1 2 3 ये चार फोल्ड मिल जाते हैं, जिसमें कि आपको ड्रॉप मिल जाता है 1 2 3। तो 3 में आपको ड्रॉप मिल जाता है, और हेड में भी आपको ड्रॉप मिल जाता है। तो ड्रॉप को कैसे यूज करना है ये तो आपको पहले भी पता ही था। जैसे और बेडों में होता है वैसे ही आपको ड्रॉप यूज करना है। तो हम इसको थोड़ा सा अप करेंगे बेड को। जैसा आप देख पा रहे, अप डाउन रिमोट को दबाना है। तो दोस्तों ये अप हो गया, ये पूरा इसका फुल हाइट हो गई इसकी। अगर आपको कम पे यूज करना है तो आप कम पे कर सकते हैं, और फुल पे करना है तो फुल पे यूज कर सकते हैं। तो ये इसका अप डाउन का सिस्टम है जो आप इस रिमोट से कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, आपको हैंड के लिए 2 सपोर्ट मिल जाते हैं, जिस पे आप अपना हाथ रख सकते हैं। ये आपको यहाँ से मिल जाता है हेड का ड्रॉप, जैसे और भी बेड में था वैसे ही है। इसको निकालेंगे, ये ड्रॉप है, इसको ऊपर करेंगे। दोस्तों इस तरीके से ड्रॉप यूज करना है। तो दोस्तों काफी लोगों की शिकायत थी कि इस ड्रॉप में आप हेड को ऊपर नीचे कर सकते हैं, नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों अब आप आराम से कर सकते हैं। जैसे इसको तो हम ऊपर नीचे भी कर सकते हैं और अपने लेवल में भी रख सकते हैं। तो इसको हमने यही छोड़ दिया। जैसे यहाँ पे अगर हमें इसको ऊपर नीचे करना है तो इसके लिए हमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक रेड कलर का नोब दिया हुआ है आपको। इसको बस आराम से आपको बाहर की तरफ पुश करना है, ये आपका ऊपर आ जाएगा। ऊपर आ गया, आप देख पा रहे हैं लेवल से। तो अगर इसको हमें नीचे करना है तो फिर से हमें इसको खींचना है और इसको नीचे दबा देना है, ये अपने आप लॉक हो जाएगा। तो जितने भी आपको चाहिए उतने पे आप इसको सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका ड्रॉप आपको पता ही है, ऐसे यूज करना है हमें कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों कभी भी हैंडल को इस तरफ करके, हमें हैंडल को इस तरफ जरूरी होता है करना, तभी ये आपका नीचे जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ भी आपको अटैचमेंट मिल जाती है, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया। तो इसको आप आगे पीछे कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अगर आपको किसी की हाइट ज़्यादा है तो इसको आप आगे पीछे कर सकते हैं। और दोस्तों ये इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। किसी के लेग की एक्सरसाइज करानी हो या किसी और काम में लेना हो, इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, या इसको आप आगे पीछे भी। तो यहाँ पे आपको नोब दिए गए हैं, इसको आप टाइट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा डेमो क्रायोप्रैक्टिक बेड का, जिसको हम क्रायोप्रैक्टिक भी कहते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और नीचे कमेंट करें। थैंक यू।